अगर इन जानवरों को सुपरमैन के साथ मिलाया जाए तो देखिए कितने खतरनाक दिखते हैं ये। और लास्ट वाला तो इससे भी ज्यादा खतरनाक है, लेकिन उससे पहले अगर आपका दोस्त भी मेरे दोस्त की तरह ही पागलों वाली हरकतें करता है तो दबा दो लाइक और सब्सक्राइब अपने पागल दोस्त के लिए। Tá de lance, maconha segurando, ó novinhas aponta